ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣੇ, ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿੰਨੇ ਮੁਲਕ ਮੈਂ ਘੁੰਮੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣੇ ਮੁਲਕ ਇਹ ਤਾਂ ਇਹ ਟਾਈ ਆ ਵਿਦ ਨਾਰਵੇ। ਮੈਂ ਸੋ ਫਾਰ ਜਿੰਨੇ ਮੁਲਕ ਘੁੰਮਿਆ ਵਾਂ ਨਾਰਵੇ ਐਂਡ ਸਵਿਟਜ਼ਰਲੈਂਡ ਔਨ ਟੋਪ ਆ। ਸੋ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿੱਥੋਂ ਇਟਲੀ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਆਏ ਸੀ ਉੱਥੇ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੈਗਾ ਸੀ 39 ਡਿਗਰੀ, ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਖਲੋਤੇ ਇੱਥੇ ਹੈਗਾ 7 ਡਿਗਰੀ ਸੀ ਅਤੇ ਮੀਂਹ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਸੀ ਇੱਥੇ, ਅੱਜ ਵੀ ਆ ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਮੀਂਹ ਹੈਗਾ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਵਾਟਰਫਾਲ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੋਟੋਜ਼ ਅਤੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਵੇਖਣ ਜਾਣਾ ਵਾ। ਇੱਥੋਂ ਕੋਈ ਆਉਣ ਜਾਣ 7 ਕੁ ਕਿਲੋਮੀਟਰ, 7 ਨਹੀਂ 8, ਹਾਂ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਿੱਛੇ ਹਾਂ, ਸੋ 8 ਕੁ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਆਉਣ ਜਾਣ ਅਤੇ ਆਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬਚਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਪਾਣੀ ਤੋਂ, ਸੋ ਇਹ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਚੱਲ ਜਾਣਾ। ਇੱਕ ਛੱਤਰੀ ਵੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਲੈ ਲਈ ਹੈ, ਪਰ ਮੀਂਹ ਬਹੁਤਾ ਮੋਟਾ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਕੰਟੀਨਿਊ ਡਿੱਗ ਰਿਹਾ ਵਾ ਪਰ ਬਾਹਲਾ ਮੋਟਾ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਸੋ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਨਿਕਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪਾਂ ਰੁਕੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦੇਖੋ, ਇੱਥੇ ਇਨਵੋਲਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਰਾਤ ਰੁਕ ਗਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਨਵੋਲਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਵਗੈਰਾ ਗੱਡੀ ਦਾ ਵਹੀਕਲ ਦਾ ਲਿਖ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਚੱਲ ਜਾਓ। ਸੋ ਭਾਈ ਦਾਮਿਨ ਇੱਥੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਵਾ ਔਰਤਾਂ, ਅਤੇ ਆ ਹੇਰਿਨ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਵਾ ਬੰਦੇ। ਸੋ HER ਹਰ ਵੇਖ ਕੇ ਇੱਧਰ ਨਾ ਵੜ ਜਾਓ ਸਵਿਟਜ਼ਰਲੈਂਡ 'ਚ, ਸੋ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਨਾ ਹੋ ਜਾਓ, ਆਹ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਮਤਲਬ। ਜਿੱਥੇ ਰੁਕੇ ਪਏ ਕੈਂਪਿੰਗ ਸਾਈਟ ਆ, ਸੋ ਇੱਥੇ ਗੱਡੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਪਈਆਂ। ਆਹ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਇਹ ਵੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇਟਿਵ ਇੰਡੀਅਨ ਸੀ ਨਾ ਉੱਧਰ ਨੌਰਥ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਤੰਬੂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਪਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਹੋਰਾਂ ਥਾਈਂ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਹੀ ਥਾਂ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਸੱਭਿਅਤਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਜਸਟ ਫਨ ਸ਼ਨ ਲਈ। ਕਿਉਂਕਿ ਨਾਰਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਰਵੇ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਉਸੇ ਕੀ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਨੇਡਾ ਵਗੈਰਾ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਸੋ ਮੇ ਬੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਰਲਦੀ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੀਵਨ ਜਾਂਚ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਗ੍ਰੀਨਲੈਂਡ ਆਈਸਲੈਂਡ ਉੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਅਜਿਹੋ ਜਿਹੇ ਮੂਲ ਨਿਵਾਸੀ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਜਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ। ਅਤੇ ਆਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸਾਰੀ ਇੱਥੇ, ਇੱਥੇ ਲਿਮਿਟਡ ਜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਵਾ ਪਾਰਕਿੰਗ ਸਪੇਸਿਸ, 11 ਵਾ, ਰਾਤੀ ਫੁੱਲ ਸੀ ਆਪਾਂ ਹੀ 11 ਸੀ, ਅਤੇ ਆ ਸਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬ੍ਰੈਡ ਜੇ ਲੈਣੇ ਆ ਕਿੰਨੇ ਤੋਂ ਕਿੰਨੇ ਕੀ ਰੇਟ ਆ ਦੱਸਿਆ ਪਿਆ ਸਾਰਾ, ਆ ਵਾਈਨ ਵਗੈਰਾ ਪੀਣੀ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਸਵਿਸ ਦੀ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਦਾਂ ਕੈਂਪਿੰਗ ਸਾਈਟਸ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਸੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਆਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਬੱਸ ਦੇ ਰੂਟ ਵਗੈਰਾ ਲਿਖੇ ਹੋਣਗੇ। ਫਿਰ ਆ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਵਗੈਰਾ ਆ ਗਈਆਂ, ਆਹ ਵਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਸਵਿਟਜ਼ਰਲੈਂਡ। ਯਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆ, ਕਿਉਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆ, ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਦੱਸ ਚੁੱਕਿਆ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਨੇਚਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹਿਊਮਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਲ ਜੋਲ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਨਾ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਇੱਥੇ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਆ ਵੈਲੀ ਆਪਾਂ ਹੈਗੇ ਆੜੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਉੰਤਰ ਸ਼ਾਸਨ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਕਿੱਦਾਂ ਬੋਲਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਆਹ ਵਾਟਰਫਾਲ ਦੇਖਣ ਜਾਣਾ, ਆਹ ਸਟੋਬਨ ਫਾਲ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਜਿਹਾ ਵੀ ਡਿੱਗਦਾ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਬਹੁਤ ਹਸੀਨ ਆ। ਸੋ ਇੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਤੁਰਦੇ ਤੁਰਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਪਹੁੰਚਾਂਗੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ। ਚੜ੍ਹਾਈ ਉੱਦਾਂ ਮੈਂ ਨੈੱਟ 'ਤੇ ਪੜਿਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਗੀ ਐਲੀਵੇਸ਼ਨ, ਸੋ ਮੇ ਬੀ ਹਾਰਡਲੀ 500 ਕੁ ਮੀਟਰ ਦੀ ਆਊਗੀ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਜਾਣ ਦੇ ਲਈ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਦੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਉਣਾ ਵਾ ਇਹੀ ਵਾਟਰਫਾਲ ਦੇਖਣਾ, ਜਾਂ ਆਹ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਕਾਰ 'ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੋਂ ਕੁ ਤੱਕ, ਪਰ ਵੱਡੇ ਮੋਟਰ ਹੋਮ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਨਹੀਂ ਪੋਸੀਬਲ। ਸੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਜਰਨੀ ਸਟਾਰਟ। ਕੈਂਪ ਸਾਈਡ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪਿੱਛੋਂ ਦੀ ਲੰਘਦਾ, ਇੱਕ ਉੱਧਰੋਂ ਦੀ ਆਉਂਦਾ ਇੱਕ ਇੱਧਰੋਂ ਦੀ, ਮੀਂਹ ਪੈਣ ਕਰਕੇ ਮਿੱਟੀ ਖੁਰਖੁਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤਾਂ ਨੋਰਮਲੀ ਸਵਿਟਜ਼ਰਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਪਿੰਡ ਵੱਸਿਆ ਪਿਆ ਸੋਹਣਾ ਹੈਗਾ। ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੀਂਹ ਕਣੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਪਈ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਮੈਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕੈਮਰਾ ਸਾਫ਼ ਕਰਦਾ, ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ, ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਸਹਾਈ ਹੋਣਾ ਵਾ, ਕੋਈ ਸਪੋਂਸਰਡ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਆਲ ਟ੍ਰੇਲਸ ਨਾਂ ਦੀ ਐਪ ਆ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਟ੍ਰੇਲ ਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਸਭ ਲਿਸਟਡ ਆ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਚਲਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਵਧੀਆ ਚੱਲਦਾ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਮੈਪ ਸਾਰਾ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕੀਤਾ ਵਾ, ਤਾਂ ਠੰਡ ਇੰਨੀ ਹੱਥ ਠਰਦੇ ਯਾਰ, ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹਾਈਐਸਟ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਅੱਜ ਦਾ ਉਹ ਹੈਗਾ 7 ਡਿਗਰੀਜ਼, ਜਿਹੜਾ ਲੋਵੈਸਟ ਹੈਗਾ ਵਾ ਉਹ 1 ਡਿਗਰੀ,
47 तो हिसाब ला लो भी सीधा ही जे एक हो गया तो 38 डिग्री का फर्क है कल का अज का। एक तो आह बहुत कॉमन चीज़ मिलेगी स्विट्जरलैंड इवन नॉर्वे के भी कई पिंड क्योंकि जो पिंड हम इदा वादियों के वसे आ जोड़े गैस स्टेशन इदा के आटोमैटिक ही संचालित तुम गड्डी लिया लाओ कार्ड मशीन तो पहले पे करो ये चीज़ तो आम आ गई है पर मैं ढांचा दस रहा कि पेट्रोल पंपा का इदा का तुम देखने मिलेगा। ये प्राइसिस है इन्हों के स्विस फ्रैंक के तो यद प्राइस आलमोस्ट यूरो के बराबर ही रहा कभी यूरो तो 1-2 सेंट उपर हो जाता कभी यूरो तो 1-2 थले हो जाता। सो डीजल हैगा 2 यूरो 6 सेंट कह लो तो पेट्रोल हैगा 1.96। गल होर मैं पिछे गया नहीं भी दुनिया की सब तो सोहनी कंट्री पहले तो कनेडा वाले फ्रेंड होंगे एक ही शायद कुछ अमरीका वाले भी हो जाए क्योंकि मैं चीज़ वेखो सारे बन्ने ते लोग इन्ना रैशनल नहीं सोचते है ना इनकलूडिंग मैं भी कहना ना यार मेरे अंदर भी हो सकती गलती सो मैं जब अमरीका इन थावां ते गया तो अमरीका मैं उत्ते एक वक्री वीडियो करनी है भी की चंगा लगा की माड़ा लगा। मैं तकरीबन मैनू ना बहुत सोहनिया थावां लगियां उत्थे मैं एक चीज़ कहती पिछे जे वीडियो दे विच ह्यूस्टन बारे कि ह्यूस्टन कुछ नहीं हैगा वेखण नू उत्थे दे भरावा चंगे अमरीका वाले गुस्से हो गए कई। सो जे ह्यूस्टन दा सोना मैं ह्यूस्टन दे ओड़ी वीडियो दे विच ह्यूस्टन ते भी डिटेल वीडियो कर दूंगा कि क्यों मैं कहना ह्यूस्टन च कुछ नहीं हैगा वेखण नू। मीह ना पैंदा हुंदा ते ऐन पानी किड्डा साफ होना है डिगदा बहुत सोहना लगना है आ पानी साफ आ तो इन्ना असर ही मैं ना पानी की बोतल नहीं लैके आया भुल गया मैं लोगों ने सियालों की तैयारी की टीन पाए तरपाल पाए है ना भी स्नो सना दे कम खराब ना होखो जिते लोहा वा वो परा दिता वा भी जंगाल के नाल खराब ही ना हो जाए वो ना हो टाइम सिर खुले ही ना सो उन्होंने कवर दते पै जाए। स्विट्जरलैंड की जी कुदरत की इंसान की जुगलबंदी की गल करता ना वो चीज़ा वा तुम उत्थे उत्थे भी घर पिंड मिल जाएंगे जिसे तो अं सोच नहीं सकते एक हो गया फिर वो वेखो उपर धुएं निकलते चिमनिया चो जे आ घर किसी पंजाबी का वो भी गाँव गाँव इतें ही है ना बैक यार्ड में कर लव पूरे शौक खेतिया वाले असी कुछ चीज़ा हमेशा ही लेट समझते हैं असी अपने पुराने घर बार ढा के कोठियां पाइया हूँ फिर हवेलियां वाल आए हैं तो खेती ने भी इदा ही होना बहरले मुल्कों के ये जो रिटायर वगैरह होंगे ना एवं 2 मरले 4 मरले थान लैके रखते हैं जिथे असी अपना टाइम पास करना खेती करनी क्योंकि कनेडा अमरीका के घर की व्यवस्था कुछ होर आ बैकयार्ड हों इतें घर के नाल नहीं कई बार खेती जोगी जमीन होंगी पर थोड़ी दूर पिंड तो बहर इन्नी जमीन लैके रखते उत्थे गड्डी जाते उत्थे एक छोटी जी हट पा लेंगे जिदे अपन दाती रंबे वगैरह माड़े मोटे सामभ लेंगे उत्थे बस एवें चा जोगी खेती 2-4 वटा पालिया शिमला मिर्चा दियाँ 2-4 गाजर वास्ते सो इदा बाद जुड़े रेंदे खेती के नाल क्योंकि मनिया जाता ना भी खेती करना एक थैरेपी है भी माइंड नूं तुहाडे नूं वधिया फील हुंदा वा सो आपू इस टाइम भी आई थिंक खेती तो टोटली कट ऑफ नहीं हो जाना चाहिए अपन पिछे ये नहीं भी कंप्लीटली तौर पर जमीना वेच दो तो कई ने मैनू ये भी इल्जाम लगता हूँ कि राष्ट्रवादी या दिस दैट है ना जो मर्जी कह लो
मेरे वालों पाकिस्तान तरक्की करूँगा तो मैं पाकिस्तान ही कहूँगा कि पाकिस्तान तरक्की कर लिया। मैं जो इंडिया की गल करता इंडिया तरक्की कर रहा उदो कह लै तो राष्ट्रवादी है दिस दैट जड़ी मर्जी टर्म ला लो पर सच्चाई यो ही है कि जे इंडिया दे कोई बौले रौले ना पै तो अपने गांह जड़े साडे जवाक वड्डे होने आ वो शायद सानू बेवकूफ़ कहन कि तुसीं इंडिया छड्ड के आ गए ही भी जिहड़ा एडा मुल्क तरक्की दे विच आ तुसीं ओह छड्ड के इधर कल ही आ गए। सो इस करके जिदा आपां स्टॉक नहीं लै के रखी दे भी थोड़े जे गूगल दे लै लो थोड़े जे फेसबुक दे लै लो। सो अपना पैर धरावा इंडिया दे विच जरूर रखो, इंडिया दे विच कोई जमीन कोई घर वो अपना बचा के जरूर रखो, मे बी वो तो बहुत ज़्यादा कदे ना कदे तुहानू फायदा दूगा। देखो पिंड वसिया शिमले वांगू ही आ, शिमला कह लो हुण इत्थे भी आ लोकी चढ़ चढ़ के विच केबल दी भी पाई आ समान डिलीवर करन वास्ते केबल यूज करदे होणगे। जिदा आपां लॉडर बलून लागे पिंड देखिया सी उत्थे हैलीकॉप्टरां दे नाल समान उपर लैके जांदे आ। एक सवाल मैनूं ना कई वारी आया कि स्विट्जरलैंड दे विच तुसीं वीडियो एडिट करन लग्गे कोई रंग वगैरह कर दिंदे कि रंग है ही इदां दे आ, आ देख लो जी रंग है ही इदां दे आ। सो इंडिया दे बाद दूसरा इल्जाम लगता कि यूरोप भगत आपकी अदालत में आप पे इल्जाम है। सो वो इदा भी रहो कि मैं जिन्ने के खिते घूमया वो मैं यूरोप एज ए खिता सब तो सोहना लगता क्योंकि हरेक तरह की ब्यूटी इतने हैगी है। तो यूरोप नूं हाँ जड़े मेरे यार दोस्त यूएसए तो कैनेडा तो भी इतने मेरे ना विजिट किया यूरोप के कल्या ने भी वो अपने मूँह मानते हैं कि यार भी यूरोप देखने को बहुत सोहना। ईवन यार मैं आस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड भी गया हाँ। सो न्यूजीलैंड मैं बहुत सोहना लगता, आस्ट्रेलिया के बीच बहुत सोहने आ, पर ओवरऑल आप कंसिडर करिए यूरोप के आस्ट्रेलिया के बीच भी मिल जाएंगे बट आस्ट्रेलिया यूरोप वर्गा हैरीटेज नहीं मिलना क्योंकि वो नवी वसियां कंट्रियां ने। ये नहीं कहते कंट्रियां कुछ घट ने इतों नालों पर चक्कर है वो नवी वसियां कंट्रियां ने। आपकी अदालत में तीसरा आप इल्जाम है कि आप क्रिश्चैनिटी को प्रमोट करते हैं। भाजी यूरोप के घूमद जड़िया मैं अगे भी एक करी काफ़ी पुरानी वीडियो के दसिया कि रब के नाल इंसान का वह नाता वा कि शुरू तो ही उदों भावें इंसान के अपने घर भी कच्चे से रब के घर पक्के बनाए। सो चर्चा ऐसी चीज़ ने यूरोप के जड़िया सब तो ज़्यादा पुरानिया ने 1500-1500 साल। सो जदों उस थान पर जाइदा वा खुद हैरान होईदा भी कड़े किन्ने टाइम जी स्ट्रक्चर ने हंडाए की कुछ स्ट्रक्चर बनाने होया होगा किदा बनाई होगी। सो पास्ट प्रेजेंट सारा कुछ ही दिमाग दे विच चलदा वा उदों ते वह चीज़ा हैरान कर दया फैसीनेट कर दया इस करके वो मैं रिकॉर्ड करता हूं। सो कोई इदा का कोई चक्कर नहीं कि है ना भी मैं किसी चीज़ को बढ़ावा दे रहा दिस दैट ये चक्कर आते कहें यूरोप के गुरु घर यूरोप के यार गुरु घर इन्हें नहीं है यूरोप के टावा टावा गुरु घर आता कित लंघी का वा जरूर उत्थे जाइदा मत्था टेकी दा वा गुरु घर के मैं लेटली इटली वीडियो बना रहा जी पिछे जे तो बाबा जी आ गए से बहर भी कहते कि वीडियो बना रहा है ना। सो मैं दिखाती भी आह वीडियो बना रहा अदरवाइज मैं उही गल कहना कि थोड़ा जा शक जहा भी हो जाता भी क्योंकि अपने कई बार उन्होंने डर हों कोई पता नहीं की वीडियो बना के लै जाए की बोल के लै जाए कल कोई लड़ाई ना पै जाए। सो यह कई चीज़ा सोचनिया पार चलो फैक्ट एंड फिगरस में छड़ के आ जाइए आप नेचर वालों ही आ जिन्या भी लाइया पकड़ा वगैरह स्टोर कीतिया पे आई थिंक जिन्ना को घर के नाल थान नहीं होगी तो उन्होंने उत्थे इदा दे रेंडम थावान पर जिते डिगन का जिमें हूँ उपरली सैड पानी चल रहा तो लागे घर दे थां किसी की होर की प्राइवेट होगी इदा दूर दराडे कीतिया पई आई थिंक स्टोर धुप वगैरह लगी होंगी ना तो आ नज़ारा बहुत सोहना लगना सी पानी साफ होना सी घा का रंग होर ब्राइट होना सी सामने पहाड़ बहुत क्लीयर होने से। छोटी जी
छतरी भी लिया एक तो मैं ता नहीं लीए हूँ सिर च पानी चोई जाता वाल बाते है नहीं गे सो वाल बाते हूँ तो टाइम बाद वाल वालों चो पानी निकले थोड़े जी की कहें धारा वह उठती है जिस जगह मैं खलोता इतों आ मीह देखना तो खासकर सुनना बहुत सोहना लग रहा जड़े पानी वह रहे इन्ह की आवाज आ रही प्लस मीह की भी तो आ सामने सोहनी वैली लो जी मेन झरने तक तो आ गए पर व्यू अगे बहुत वधिया सो यह भी जाए जो तह आड़े पिंड तक तो तुम छोटी गड्डी जा सकते हैं फिर इतों तो कुछ 100 मीटर ही आड़ा व्यू झरने वाला पर गड्डी ताड़ी बहुत ही वड्डी नहीं होनी चाहिए छोटी होवे सो पर इहड़े पिंड दे विच पब्लिक पार्किंग दिस तो नहीं रही जे दिस गई तो मैं दसदा पर आ जे पिंगाई वाले लै के आंदे उपर तक तो पब्लिक पार्किंग होनी चाहिए है स्क्रीनशॉट मैं लाता वा नाल जगह का जे इत्थे तुसीं गड्डी तक आउंदे आ आपदी छोटी जी दा ब्यूटीफुल यार धुप लगी हुंदी ना सारा आला दुआला बहुत सीन होना गावं इदा ही छड़िया वा वेलियां ही वेख लो जिते मर्जी चली जा रही इंसान के नाल तो मैं लगता इन एक मेक डर दिया नहीं है आप लग रहा होगा है ना घर वाले किन्ने लकी है व्यू हाँ ठीक है पर बंदे की फितर का हरेक चीज़ तो मन भर जाता सो ये वे वे रजे होने ये बीच यह चीज़ों बारे सोचते हो पर इस करके कहें भी घूमे ही जाओ एक गोरिया की बड़ी वधिया की कहिए भी की कहते रूल कह लो वो कहते भी साडा एक ट्रिप मुकदा वो तो उस वे उस वेले या वो मुकन तो पहला अगले की प्लैनिंग कर ली दी टिकटा बुक कर ली दी फिर जोड़ा कम के उत्ते टाइम वो सौखा लंघता वा क्योंकि बंद ने दिसदा हुंदा सी फिर जाना घूम आ चीज़ आओ तेरे साउंड दे व्यू तो इतों ही सोहना दीजा वा पर जी ट्रेल आ ना व्यू तो खाइए थानू जी ट्रेल आ इत नहीं मुकती अगे तह नू जांदी थोड़ा जा आप एंड तक जाने शायद उत्थे व्यू होर वधिया होवे जिहड़ियां इंस्टाग्राम से फोटो या रील आदा व्यू आ हों इतों रिकॉर्ड होंगे एक ये चीज़ देख रहे हो विनोद मीह का फ्रैश पानी किदा इकट्ठा किया जा रहा दोनों साइड पर नालियां के ड्रम लाए एंड दे हुण रह गई आह टुकड़ी जी वह तो वह बस इन्ना की लागे आ सकते आप एक ट्रेल मुक जाती है हवा एक मीह भी इधर का हवा भी इधर की है छतरी जवाब दे रही है हवा तो मीह का कोई चक्कर नहीं पर ठंड बहुत आ हाथ बहुत ठर रहा है क्योंकि जो मैं उत्थे तुरै उ टेंपरेचर ही 7 डिग्रीज इतने हूँ नैट नहीं है मैं बंद किया पा बैटरी बचाने वास्ते पर जिदा उन्होंने दसिया कि लोएसट 1 डिग्री हो सकता सो 2-3 डिग्री तो डेफिनेटली होगा हूँ इतने मैं हुण वापसी ते आ ते असल दे विच उत्थे टॉप दे उत्ते पार्किंग नहीं हैगी ओ लोकां दी प्राइवेट उन्हां घरां वास्ते पार्किंग आ सो आ पिंड दा मैं स्क्रीनशॉट नाल ला रहा रिबीना पिंड आ इहदा अगे होर भी कुछ लगदा ते उत्थे आ पब्लिक पार्किंग हैगी आ छोटी जी सो इत्थों तुसीं गड्डी खड़ी करके जाओगे ते कोई 3 किलोमीटर दा वाटरफॉल इत्थों लगदा ओ उत्थों हल्का जिहा दिखदा वी जे ओ डिगदा पर मीह ने व्यू ढकया पाया वा सो आ वा वह भी इतने छोटिया कारा मोटर होम कारावान नहीं कारावान उत्थे जिथे क मैं ला गया उतों हूँ मेरे ख्याल 10 किलोमीटर ही बन जाना वा क्योंकि मैं उतों उतों तुर के इतों तक एग्जैक्टली मेरे 8 किलोमीटर तो उपर हो गए सो उतों 10 किलोमीटर मनो आने जाने